ये मैं किसी भी चीज़ पे विश्वास नहीं करता, क्योंकि फिल्मों में जब इन्हें बर्फ़ की आवाज़ निकालनी होती है ना, कोयले का इस्तेमाल करते हैं। Using lump charcoal for snow. It's got like all the cracking characteristics. अब देखो, जैसे इस कुंग फू पांडा मूवी में इन्हें पंच मारने की आवाज़ निकालनी होती है ना, तो ये गुब्बारे का इस्तेमाल करते हैं। अब मैं जो बोलूँगा ना, उसे सुन के तुम्हें बिल्कुल भी विश्वास नहीं होगा कि जो फिल्मों में ड्रिफ्ट मारने की आवाज़ टायरों की सुनाई देती है ना, वो फुटबॉल से निकाली जाती है ऐसे।